नमस्कार दोस्तों, यूनिक सर्विस में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम चल रहे हैं। आज एक वॉशिंग मशीन का कॉल आया था, वही देखने। कस्टमर का कहना है कि इसमें सिर्फ वॉश तो करता है, लेकिन स्पिन करते टाइम सिर्फ आवाज़ आता है, लेकिन मोटर चलता नहीं है। तो आइए हम चालू करते हैं, फिर देखते हैं क्या दिक्कत है। ये चालू किया, पहले वॉश वाला चेक करेंगे। वॉश वाले से देखिए, मस्त आवाज़ आ रहा है, चल रहा है बढ़िया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। फिर हम इसको बंद करेंगे और स्पिन वाला चालू करेंगे। देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। पीछे बैक कवर खोल के चेक करेंगे, कहीं ब्रेक व्रेक तो नहीं पकड़ लिया है, या फिर ये तो बहुत पुराना मशीन है, एलजी कंपनी का है। एलजी कोई भी पार्ट बनाता है सबसे बेस्ट बनाता है, काम करने में सबसे इजीली होता है एलजी का। बंद करेंगे, उसके बाद चालू करके देखेंगे। सिर्फ आवाज़ आ रहा है इसमें से, बाकी ब्रेक भी हटा हुआ है। ब्रेक पहले से डायरेक्ट है ये। इसको बंद करेंगे, निकालेंगे। पहले इसका बेल्ट उतार लेंगे, देखते हैं। उसके बाद से सब अलग अलग कर देंगे। इसका बॉडी अलग करके पूरा पेज खोल के बॉडी अलग कर देंगे इसका। उसके बाद से हम स्पिन का ड्रम जो होता है, मोटर के साथ ज्वाइंट होता है, उसको खोलेंगे, जिसमें 10 नंबर का गोटी लगेगा। इसमें किसी में 8 नंबर लगता है, किसी में 10 नंबर लगता है। लेकिन ये टूल्स ज़रूर रखना दोस्तों, अगर काम करते समय। इससे बहुत ईजिली खुलता है कोई भी चीज़। उसके बाद से इसका ऊपर का कवर हटाएंगे और ड्रम को बाहर ले लेंगे। इजीली बाहर आ गया। देखिए दोस्तों, इसमें बफर सही है। और आप लोग से क्वेश्चन है, ये बताइए कि ये इसमें बफर भी ठीक है और गेयर बॉक्स भी ठीक है, पानी नहीं दे रहा है, लेकिन ये मोटर पे पानी गया है। ये कहाँ से गया है? आइए हम दिखाते हैं मोटर पे पानी कहाँ से गया है। ये पूरे तीनों पेज खोल देंगे मोटर खोलने के लिए। पहले स्टैंड का पेज खोलेंगे, उसके बाद से ये खुली हटाएंगे। खुली में भी 10 नंबर का गोटी लगेगा। उसके बाद से इसके पीछे पेचकस लगा के आराम से इजीली ऊपर खींच लेंगे तो आ जाता है। उसके बाद से इसका ब्रेक वाला जो ब्रेक होता है उसको खोल लेंगे। देखिए दोस्तों, ये पानी गया है। आप ये बताइए कहाँ से गया है पानी। अगर किसी का कमेंट आया तो मैं बताऊंगा कि कहाँ से गया पानी। तो अपने पास नया मोटर है, अब इसको हम लोग इसमें लगाएंगे। पहले जैसे लगा था ऐसे हम लोग फिट कर देंगे इसको। इससे सेफ्टी रहता है, ताकि पानी वानी इसमें पड़ता है तो जल्दी मोटर पर नहीं जाता है, मोटर को बचा देता है। और कस्टमर से मैंने बोला इसको चेंज कर दे ब्रेक, बोला नहीं, कस्टमर वैसे जैसे था वैसे लगा दीजिए, ज़्यादा खर्चा नहीं करेंगे, पुराना मशीन है। तो हम लोग टाइट कर देते हैं ऐसे। उसके बाद से हम लोग खुली बैठाएंगे। खुली का जो यहाँ कट बना रहता है शाफ्ट में, वो देखेंगे। और इसमें खुली के अंदर जो नट लगा रहता है उसको एकदम सीधा बैठाएंगे और बैठाने के बाद से इसको टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद से हम लोग इसको फिर लगा देंगे अच्छे से, जैसे लगा हुआ था। लगाने के बाद से हम क्या करेंगे, इसका नट टाइट करेंगे। नट टाइट हो जाए उसके बाद हम वायरिंग करेंगे इसका। वायरिंग सबसे इम्पोर्टेंट है, कॉमन देखना इसमें कॉमन कौन सा है। तो इसमें कॉमन से कॉमन जोड़ देंगे, रनिंग से रनिंग और स्टार्टिंग से स्टार्टिंग। अपना वायरिंग कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स को फिर जैसे था वैसे ही फिट कर देंगे। उसके पहले हम क्या करेंगे, इसमें
ड्रम में ग्रीस लगाएंगे, अच्छे से ग्रीस लगा ले ताकि स्मूथ चलेगा। वहाँ लगाने के बाद से फिर हम क्या करेंगे, बफर में भी लगाएंगे, लेकिन अभी थोड़ा इसको पहले टाइट कर दें, मशीन खड़ा कर दें इसको। उसके बाद से हम बफर में भी लगा लेते हैं ग्रीस, ताकि मशीन स्मूथ चले। अब ड्रम को बैठाएंगे, ड्रम को एक हाथ से अंदर डाल के और उसके बाद अच्छे से बैठाया जाता है ताकि बफर ना फंसे। कस्टमर का कहना है कि थोड़ा पल्सेटर भी साफ़ कर दीजिए भैया और जाली भी साफ़ कर दीजिए। तो जाली निकालने का तरीका ये होता है, जो ऊपर एक पुश करने वाला बटन होता है, उसको दबा देंगे, ऊपर चला जाएगा और ईजिली जाली निकल जाता है इसका फ़िल्टर। इसको साफ़ करके और ऐसे ही फिर से नीचे से लगा के ऊपर हल्का दबा के लगा देंगे, इसको ईजिली लग जाता है ये। उसके बाद हम चालू करेंगे, फिर जो देखते हैं ये अपना मशीन स्टार्ट हो गया, तो ये काम कर रहा है। एक बार वाश भी चेक कर लेते हैं कि वाश सही है, तो गाड़ी मेरी तो नहीं कटा है, वाश भी ठीक है।